अरे पागल, मेरा छिलका डस्टबिन में क्यों डाला? इसे सुखाकर पाउडर बना और चेहरे पर लगा। चमक ऐसी आएगी कि हीरोइन भी फेल हो जाएगी। मेरी खाल उतार कर फेंकना बंद कर, मुझे छिलके सहित उबाल कर पी। तेरी पुरानी से पुरानी खांसी को जड़ से उखाड़ फेंकूंगा। मुझे काट कर मेरा छिलका मत फेंक, इसे पानी में उबाल और बालों में लगा। गंजेपन की समस्या हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। मेरा बीच वाला सख्त हिस्सा फेंकने की हिम्मत मत करना, इसमें ब्रोमेलैन है। तेरे घुटनों का दर्द छूमंतर कर देगा ये। मेरे बीज कचरे में क्यों फेंक रहा है? इन्हें धोकर सुखाकर पीस ले, तेरे लिवर की सारी गंदगी बाहर निकाल देंगे ये। आज वीडियो में रे कम था रे, तो तुम कमेंट में रे भर देना रे।